सो डे 4 गाइज, डे 4 अब हम आ चुके हैं ओम बीच। तो आगे देखिए यहाँ से ये सीढ़ी आएगी आगे, वहाँ पे आपको पार्किंग मिलेगी, वहाँ पे दूर पार्किंग करके आपको लाइक 100 मीटर्स वॉक करके नीचे आना है। सो अब जा रहे हैं ओम बीच की तरफ, चलिए देखते हैं आगे कैसा रोड है। तो यहाँ पे सीढ़ियाँ लगी हुई है, सीढ़ियाँ बनी हुई है एंड यू टू गो डाउन और उसके बाद अब शायद बीच पहुँच जाएंगे। यस, तो आप समुंदर देख पा रहे हैं, वहाँ पास में समुंदर भी है। सो बहुत ज़्यादा स्टीप है आई थिंक, बट इट इज़ ऑल स्टेयर्स, नो कच्चा वाला रोड, सो स्टिल फाइन। नीचे उतरते हैं और दिखाते हैं आपको बीच, चलिए। तो आप ये सीढ़ियाँ उतरते उतरते आ चुके हैं ओम बीच पे। सो ये बीच को ओम बोलते हैं बिकॉज इसका जो शोर है वो एक ओम के शेप में है। प्रॉब्ली दूर से अगर आपको दिखा होगा तो सो इट्स लाइक ए ओम एंड दैट्स व्हाई दिस बीच इज कॉल्ड ओम बीच। एक्सेस काफ़ी अच्छा है, बेटर दैन कुडले बीच। तो यहाँ पे सीढ़ियाँ लगी हुई है एंड लोग गिर रहे हैं, तो पत्थर रॉकी सा बीच है, शायद बोटिंग वोटिंग भी होता है इधर। चलिए बीच में चलते हैं, पानी के पास चलते हैं, फिर आपसे बात करते हैं। तो बोटिंग के लिए बैठ चुके हैं, 300 रुपीज़ पर हेड। 3-4 बीच घुमाएगी, एक डॉल्फिन वाला स्पॉट में लेके जाने वाले हैं जहाँ पे जाके देखते हैं डॉल्फिन वगैरह कुछ मिलता है कि नहीं। अगर बैकग्राउंड नॉइस आता है तो मैं कुछ कर नहीं सकता, मोटर बोट है, पीछे मोटर चल रहा है मेरे पीछे, जैसे आप देख सकते हैं। तो पर बोट 15 लोग अलाउड है। मेरे को ऐसा एक लाइफ जैकेट मिला है जिसका बटन ही नहीं बंद हो रहा है।
हाफ मून बीच। होटल भी नहीं आते हैं, सिर्फ ट्रैवलर के आना पड़ता है और बोट से आना होटल भी है, बोट भी मिलते हैं। तो ये वाला बीच में से बोट से आना पड़ता है, ऐसा वॉक करके भी नहीं आ सकता? वॉक करके आ सकते हैं, ट्रक है वो, तो अगर सामान हो तो वैसे तो बोट में आना है। वो आपको बुला रहा है, वो बोट वेटिंग कर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, सिर्फ सोलर सिस्टम है। सही है। दिस इज पैराडाइज बीच गाइस। तो ये बीच के यहाँ पे जो लेके जा रहा है, पानी एकदम क्लीन पानी है, साफ पानी दिख रहा है। जो ये बोल रहा है कि ये दिस इज प्राइवेट बीच है, यहाँ पे आपको स्विमिंग करने के लिए 50 रुपये देने पड़ता है इट सीम्स। सो दिस इज द काइंड ऑफ बीच इट इज। यहाँ पे रॉकी है, बहुत सही दिख रहा है, पानी जाके मस्त रॉक्स को मार रहा है। और अभी हम आगे निकल चुके हैं किसी और बीच की तरफ, बट ये सिनेरी ब्रेथ टेकिंग व्यूज, एब्सोल्युटली अमेजिंग, नज़ारे ही नज़ारे। सो यहाँ पे डॉल्फिन्स दिख रहे हैं, एक डॉल्फिन है इधर घूम फिर रहा है। लेट्स सी अगर मैं कैप्चर कर पाता हूँ उसे तो। पत्थर के बाजू रिवर। हाँ वो बड़ा वाला दिखाता है ना उधर, हाँ वो निर्वाणा बीच है। निर्वाणा वो 2-3 किलोमीटर लंबा होता है। हाँ वो वाला ये जगह में दिखाता है, वो समुद्र का पानी और रिवर का पानी इधर है। सो अब हम बोटिंग करके आ चुके हैं, मस्त वाला सीन था, मस्त वाला बोटिंग था। डॉल्फिन्स काफ़ी सारे दिखे हमको, और फिर कुछ बीच देखे, जैसे हाफ मून बीच, पैराडाइज बीच, वो सब बीचेस देख के अब वापस आ गए हैं ओम बीच पर। तो आप आगे वहाँ पे नारियल पानी पिया जा रहा है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, अराउंड 30-32 डिग्रीज का टेम्परेचर होगा। तो नारियल पानी पीते हैं, बस थोड़ी देर यहाँ पे टाइम पास करेंगे और फिर निकल जाएंगे यहाँ से। तो चलिए आगे चलते हैं फिर। और यहाँ से चढ़ के हमको ऊपर जाना है पार्किंग तक। चलिए निकलते हैं आगे।